एक हरे भरे जंगल में एक छोटी चिड़िया रहती थी। उसकी आंखें चमकीली और पंख रंग बिरंगे थे। वह बहुत सुंदर गाना गाती थी। जंगल के नीचे एक छोटा चूहा रहता था। उसका फर मुलायम था और पूंछ लंबी थी। वह खाने की तलाश में पत्तों में इधर उधर भागता रहता था। चिड़िया अपना दिन पेड़ों पर बिताती थी। चूहा अपना दिन बीज ढूंढने में बिताता था। वे अलग अलग जिंदगी जीते थे, लेकिन जंगल उनका साझा घर था। एक सुबह चिड़िया एक पेड़ पर बैठी गाना गा रही थी। सूरज की किरणें धीरे धीरे जंगल को रोशन कर रही थीं और हर तरफ एक शांतिपूर्ण माहौल था। चिड़िया की मधुर आवाज पूरे जंगल में गूंज रही थी, मानो वह अपने दोस्तों को बुला रही हो। उसने देखा कि छोटा चूहा जामुन इकट्ठा कर रहा है। चूहा बहुत मेहनत से जामुन इकट्ठा कर रहा था ताकि वह अपने परिवार के लिए खाना जमा कर सके। उसकी छोटी छोटी आंखें चमक रही थीं और वह बहुत ध्यान से काम कर रहा था। चूहा बहुत छोटा और डरा हुआ लग रहा था। वह बार बार इधर उधर देख रहा था, मानो किसी खतरे का अंदेशा हो। उसकी छोटी सी पूंछ हिल रही थी और वह बहुत ही सतर्क था। हेलो, चिड़िया ने आवाज दी। उसकी आवाज में एक मिठास थी जो किसी को भी आकर्षित कर सकती थी। चिड़िया ने सोचा कि शायद चूहा उससे बात करेगा। डरो मत, तुम्हारा नाम क्या है? चिड़िया ने दोस्ताना तरीके से पूछा। वह चाहती थी कि चूहा उससे घबराए नहीं और आराम से बात करे। चूहा हैरान होकर ऊपर देखने लगा। उसकी आंखों में एक चमक थी और वह सोच रहा था कि यह चिड़िया उससे क्यों बात कर रही है। उससे पहले कभी किसी चिड़िया ने उससे बात नहीं की थी। वह थोड़ा घबराया हुआ था, लेकिन चिड़िया की मिठास ने उसे थोड़ा आराम दिया। मेरा नाम स्क्वीकी है, उसने धीरे से कहा। उसकी आवाज में एक हल्की सी झिझक थी, लेकिन वह चिड़िया से बात करने के लिए तैयार था। तुमसे मिलकर खुशी हुई स्क्वीकी, चिड़िया ने गाना गाया। मेरा नाम मेलोडी है। चिड़िया की मुस्कान ने माहौल को और भी खुशनुमा बना दिया और इस तरह छोटी चिड़िया और छोटे चूहे में दोस्ती हो गई। वे दोनों अब हर सुबह मिलते और एक दूसरे के साथ समय बिताते। उनकी दोस्ती ने जंगल को और भी सुंदर बना दिया और वे दोनों हमेशा एक दूसरे का साथ देते। मेलोडी और स्क्वीकी को साथ में समय बिताना बहुत पसंद था। वे दोनों एक दूसरे के सबसे अच्छे दोस्त थे और हमेशा एक दूसरे की मदद करते थे। मेलोडी स्क्वीकी को आसमान से दुनिया की कहानियां सुनाती थी। वह उसे उन जगहों के बारे में बताती थी जहां वह उद्दह कर जाती थी और स्क्वीकी को ये कहानियां बहुत पसंद आती थी। स्क्वीकी मेलोडी को जंगल के नीचे के रहस्य बताता था। वह उसे उन गुप्त रास्तों और छुपे हुए स्थानों के बारे में बताता था जो केवल वह जानता था। एक दिन स्क्वीकी एक ऊंची डाल पर लगे रसीले जामुनों तक पहुंचने की कोशिश कर रहा था। वह जानता था कि ये जामुन बहुत मीठे और स्वादिष्ट होते हैं, लेकिन वह इतना ऊपर नहीं चढ़ा समय पर बाहर की सकता था। उसने कई बार कोशिश की, लेकिन हर बार वह नीचे गिर जाता था। वह बहुत परेशान हो गया। उसकी परेशानी देखकर मेलोडी जल्दी से उस डाल पर उड़ गई। उसने देखा कि स्क्वीकी कितनी मेहनत कर रहा था और उसने तुरंत उसकी मदद करने का फैसला किया। उसने अपनी चोंच से जामुन तोड़कर स्क्वीकी के पास गिरा दिए। मेलोडी ने एक एक करके जामुन तोड़ दे और स्क्वीकी के पास गिराए। स्क्वीकी मेलोडी की मदद के लिए आभारी था। उसने मेलोडी को धन्यवाद कहा और दोनों ने मिलकर उन रसीले जामुनों का आनंद लिया। वे दोनों बहुत खुश थे और एक दूसरे की दोस्ती की कदर करते थे। एक और दिन सूरज की किरणें पेड़ों के बीच से छनकर आ रही थीं। मेलोडी पेड़ पर ऊंचा अपना घोंसला बना रही थी। वह अपने नन्हे बच्चों के लिए एक सुरक्षित और आरामदायक घर बनाना चाहती थी। उसे मुलायम घास और पत्तियों की जरूरत थी ताकि उसका घोंसला नरम और सुरक्षित हो सके। स्क्वीकी ने उसे एक बड़ा पत्ता ढोने के लिए संघर्ष करते देखा। वह जानता था कि मेलोडी को मदद की जरूरत है। वह जल्दी से पास के एक बेल पर चेयर गया ताकि वह मेलोडी की मदद कर सके। उसने मेलोडी को पत्ता खींचकर उसके घोंसले तक पहुंचाने में मदद की।
दोनों ने मिलकर पत्ते को घोंसले तक पहुंचाया। मेलोडी ने उसकी मदद के लिए स्क्वीकी का धन्यवाद किया। उसकी आंखों में आभार के भाव थे। हम अच्छी टीम हैं, वह चहचहाई। स्क्वीकी ने भी मुस्कुराते हुए सहमति में सिर हिलाया। हम एक दूसरे की मदद करते हैं, मेलोडी ने कहा। स्क्वीकी ने जवाब दिया, साथ मिलकर हम कुछ भी कर सकते हैं। और इस तरह एक छोटे से कार्य ने एक बड़ी दोस्ती को जन्म दिया। यह एक सबक था कि थोड़ी सी मदद और दया से हम एक दूसरे के जीवन को कितना बेहतर बना सकते हैं। भाग 5, दोस्ती का ज्ञान। मेलोडी और स्क्वीकी ने एक दूसरे से बहुत कुछ सीखा। मेलोडी ने स्क्वीकी से बहादुर बनना सीखा, जो छोटा होने के बावजूद पूरे जंगल में घूमता था। स्क्वीकी ने मेलोडी से दयालु बनना सीखा, जो हमेशा खुश रहने वाले गाने गाती थी। उन्होंने सीखा कि भले ही वे अलग थे,